हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज की जो वीडियो है वो हमारी बीपीएसएससी बिहार पुलिस स्टेनो एएसआई के जो टाइपिंग टेस्ट होने हैं उसके एडमिट कार्ड अब आप डाउनलोड कर सकते हैं। बिहार पुलिस सबॉर्डिनेट सर्विस कमीशन की तरफ से स्टेनो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की 133 पोस्ट निकली थी। तो इनके जो है अब एडमिट कार्ड जो आ रखे हैं वो भी टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो जिन जिन का ये हो रखा है क्लियर एग्ज़ाम, तो वो अब जो है टाइपिंग टेस्ट के लिए अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहाँ से आप डायरेक्ट जो है अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों ये था हमारा आज का अपडेट। वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।